एक बोरी सेव संतरा ले आओ रे। हाँ। 400-500 पानी की टिक्की ले आओ रे। हाँ। एक पला कचौड़ी ले आओ रे। एक पला लड्डूआ ले आओ रे। और 2 भगोना जलेबी ले आओ रे। भूख लगी है। हाँ, 2 बाल्टी पानी भी ले आओ रे। थोड़े से मोमोज भी ले आओ रे। चाउमीन के 2 पला भी ले आओ रे। बर्गर भी ले आओ रे। भूख लगी है, 2 दिन से कुछ नहीं खाया रे। ये बाढ़ पीछे पड़ गई है। हाँ। 2 किलो बर्फी भी ले आओ रे। 50-60 समोसा भी ले आओ रे। हाँ, 1 बाल्टी चटनी ले आओ रे। हाँ, पूड़ी भी ले आओ रे। हाँ, बैगन का भुर्ता भी ले आओ रे। 50-60 आलू के परामठे ले आओ रे। हाँ, जलेबी भी ले आओ रे। हाँ, मोमोज भी ले आओ रे। भूख लगी है, खाना है। एक भगोना बच्चे के लिए टमाटर ले आओ रे। हाँ, जल्दी ले आओ रे। हाँ, गर्मी लगी है, शरबत भी ले आओ रे। 2 कोल्ड ड्रिंक ले आना रे। हाँ, छेना रसगुल्ला भी ले आओ रे। 3 दिन से कुछ नहीं खाया है। हाँ। हाँ, आलू 2 टोकरी रसगुल्ला ले आओ रे। हाँ। 60-70 भल्ला ले आओ रे। हाँ। 1 टोकरा भर के समोसे ले आओ रे। हाँ। 2 भगोना छोले कुलचे ले आओ रे। हाँ। 2 पला मालपुआ ले आओ रे। हाँ। 1 पला पूड़ी ले आओ रे। भूख लगी है। हाँ। जलेबी ले आओ रे, 2 बाल्टी भर के। हाँ। 100-200 कचौड़ी ले आओ रे। भूख लगी है। हाँ। 2 पला लड़ुआ ले आओ रे। हाँ। 1 टोकरी चाउमीन ले आओ रे। भूख लगी है। हाँ।